أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جب سے ہم نے پولٹری ہائیکو چینل اور پولٹری ہائیکو بک ڈاٹ اپلیکیشن بک سے بات کی ہے تو میں آپ دوستوں کے کافی زیادہ سوالات جو ہیں میں نے آج بھی ہمیں کافی ایسے سوالات ہیں ڈاکٹر راؤ ہے ملتان سے ہمارے کافی اسٹوڈنٹس ہیں ہم نے سوچا کہ کیوں نہ آج ہم وہ سوالات جو میں آپ سے شیئر کر لوں شاید اس پہ آپ کے کوئی ذہن میں بھی سوالات تو ہوں لیکن آپ نے شاید پوچھا ہو کہ آپ کے پاس جو ہے پوچھتے گا آپ نے آپ کو بہت ٹائم لگا تو میں نے سوچا کہ آج آپ سے یہ ہے کہ سوالات میں بھی آپ کے سوالات نکلیں گے تو آپ نے کر لی ویڈیو کے نیچے سیکشن ہے کمنٹ سیکشن پہ سوالات کریں اپنے دوستوں کو بھی یہ جو ہے آپ کی اس ایجوکیشن کو کھلانے لیکن جو پولٹری میں پولٹری کنٹرول ہاؤس میں تو سب سے جو امپورٹنٹ کوشچن جو ہے ریگارڈنگ ٹو ویکسینیشن لیکن جب لیکیج ہوگی تو ڈیفینیٹلی آپ کی ویکسینیشن زیادہ ہوگی ٹھیک آپ کی زیادہ ہوگی اس کا کاسٹ بھی آپ کی بڑھتی رہے بٹ آپ کی کاسٹ امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کی لیکیج ایئر ٹائٹ ہو ٹھیک ہے تو ٹائٹنیس جو ہے وہ آپ کی کمی آتی ہے زبان میں یہی سوال ہمیں آیا واٹ از دا ہاؤس ٹائٹنیس ٹیسٹ ہاؤ از اٹ کنڈکٹڈ ایک ہاؤس کو سمجھنے کے لیے کہ آیا ہاؤس ٹائٹ ہے اور پوری ٹائٹ ہے لیکیج نہیں ہے تو وہ جو ہے اس کا جو ہے یہ کوشچن آیا کہ آپ کیسے کرتے ہیں ٹھیک ہے یہ کوشچن میرا خیال ہے آپ کے ذہن میں بھی ہوگا تو آپ چیک کر سکتے ہیں بیفور ارائیول آف چکنز چکس جو ہے آپ اپنے ہاؤس کو ٹیسٹ کریں اس کا طریقہ بڑا سمپل ہے ایک کم رول ہے ماسٹرنگ دا برائر ہاؤس جو اس کی ٹائٹنیس کیا ہے سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ نے جو ہے اس کے آپ نے ان لیٹس جو ہے وہ کلوز کر دیں ٹھیک ہے پوری ایئر ٹائٹ ہے اس کے جتنے بھی دروازے ہیں ڈورس ہیں ٹھیک ہے وہ آپ نے آپ نے کر دینی ہے اور آپ نے ایک جو ہے ٹرن فین جو ہے اس کو آپ نے اسٹارٹ کرنا ٹھیک ہے اسٹڈنگ پریشر ڈفرنس جو ہے آپ نے ان سائڈ آؤٹ سائڈ کو آپ نے دیکھنا ہے ٹھیک ہے آپ کا آپ کے پاس جو ہے پریشر کی پریشر میٹر ٹھیک ہے نا اور ایک ہینڈ گیج کا ہوتا ہے پریشر آپ نے کا ہوتا ہے وہ یا انچ واٹر کالم جو ہے وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے تاکہ آپ اس کا ان سائڈ آؤٹ سائڈ کا پریشر تو اگر آپ یاد رکھیں کہ جب آپ کا پریشر جو ہے ہائر اسٹڈی پریشر ہوگا ڈفرینس ہوگا ٹھیک ہے ہائر ہوگا اٹ مینس ہے کہ آپ کا ہاؤس جو ہے تھوڑا ایک سمپل سا رول ہے آپ سب سے پہلے آپ نے ہاؤس کی ایک چیز ہے ڈورس کے انلیٹس کے بیک سائڈ کے آپ نے سب کو جو ہے بند کرنا ہے اس کے بعد آپ نے ٹرن فین اسٹارٹ کر دینا اور آپ نے پریشر دیکھنا ہے اس کا سمپل رول ہے کہ میکسیمم جتنا زیادہ ہوگا پریشر تو اسی طرح آپ کر دینا آپ کا ہاؤس اتنا بہتر ٹائٹ ہوگا اتنی آپ کی جو کنزمپشن بائی کاسٹ آپ کی کم ہوگی ٹھیک ہے فیلڈ ٹیسٹ جو ہے یہ ہم نے آبزرو کیا ہے کہ کافی پہلا ہاؤس جو ہے جو اسٹیٹک پریشر جو ہے ٹائٹس میں جو آلریڈی جو ہے رننگ ہاؤس ہے پانے بنے ہوئے ہیں تو وہاں پہ 0.03 یا 0.05 انچ
और वाटर का यानी कि 7.5 से 12.5 पास कर देते हैं, जबकि न्यू हाउस जो है वो जो है डेफिनेटली रूल्स एंड रेगुलेशन एसओपीज के लिए स्पेशल एसओपी जो बनाते हैं बाय फुली उसका हमें हर चीज का हमें सिस्टम पहले तो आप क्या आते हैं और हमारे पूरी डिजाइन है उसमें आपकी इनसाइड आउटसाइड टेक्कर जो बहुत ज्यादा ये नहीं कि आपका हाउस जो आपकी बाहर टेम्परेचर ज्यादा है तो आपका हाउस कभी ज्यादा डेफिनेटली वो अफेक्ट होता है उसका काम हम उसकी और वाली वो लगा रहते हैं वो डिजाइन करते हैं कंस्ट्रक्शन करते हैं फिर इंस्टॉलेशन करते हैं तो टन की प्रोजेक्ट्स हैं हमारा ये जो है बड़ा एंड है क्योंकि आपकी जो है पावर जो कंजम्पशन है वो आपके हाउस जितना टाइट होगा डेफिनेटली काफ़ी ये चीज़ आपने क्लियर में रखनी है आपकी हीटर कंजम्पशन कम होगी आपकी वेंटिलेशन कंजम्पशन कम तो ये एक ऑनगोइंग प्रोसेस है ठीक है वो जो नए हाउस हैं उसमें हमने जो देखा है वहाँ पे खास हमने किया है वहाँ पे लीकिंग भी कम होती है तो वहाँ पे 1.15 इंच वाटर का 2.5 इंच वाटर का तो आप इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे 249 से तो आपका पास्कल में आ जाएगा ठीक है वैसे पास्कल यूज हो रही है तो आप 37.62 तो ये दैट इज द बेस्ट ठीक है ये जो है अगर आपका 37 30+ आ जाए 30 तो आपका हाउस टाइट है अगर 70 60 आ जाए पास्कल 50 60 पास्कल इट मींस द बेस्ट जितना ज्यादा होगा उतना आपका हाउस बेस्ट टाइट होगा ठीक है ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है और लूज हाउस जो होते हैं उसमें डेफिनेटली आपका फ्यूल ठीक है आपका कंजम्पशन ज्यादा होती है आपका लिटर जो है वो पूरा होता है साइड पे आपके हीरे होते हैं लिटर की और यूनिफॉर्मिटी कम होती है और टेम्परेचर जो एयर क्वालिटी है वो भी डेफिनेट डिफरेंस होती है तो हमें जो जितने भी हमें कम में हीट रिजल्ट जाते हैं फ्लाइट पे जाते हैं विजिट करते हैं वो टेस्ट करते हैं इसके लिए स्पेशल हमारा एक पूरी टीम है वो टेस्ट करते हैं हर पाकिस्तान एशिया अफगानिस्तान ये सब जगह पर बड़ी कमी स्पेशली जो स्मोक टेस्ट है ये हमने बैंकॉक से हमने स्पेशलिस्ट की ट्रेनिंग ली हुई है तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट है इसमें आपने देखा होता है एक टेस्ट में तो डेफिनेटली अगर आपका आपको बताया गया अगर वो साढ़े 40% से 25% ज़्यादा फ्यूल यूज करेगा कंपेरेटिव टू 37 तो आपका 30 से 60 पास कर जो है उससे ठीक है ये आप देख रहे हैं ठीक है अगर 12.5-15 पास कर है उसका 37 पास कर है तो कैपिटल 25% जो है आपका फ्यूल जो है वो इसका 15 पास कर है 12 पास कर है ज़्यादा यूज करें डेफिनेटली जब आपका फ्यूल ज़्यादा होगा आपकी पावर ज़्यादा होगी तो चार्जेस भी आपके होंगे अगर चार्जेस आपके ज़्यादा होंगे तो ये जो है एक ये स्पेशल वेंटिलेशन स्ट्रक्चर्स इंडस्ट्रीज की कैटेगरी है ये और ये बड़ा ये चीज़ है या वो ये समझ गए अब दूसरा जो सवाल है कि आपने ये ऐसी गाइडलाइन है हम जान सकें बर्नर हाउस जो है वो टनल वेंटिलेशन जो है वो जाना चाहिए उसको या आपको वहाँ स्टे करना चाहिए तो यस या आपको मिलता है हमारे आपने चेयर फैक्टर की वीडियोज हैं वो आप देखेंगे आप उसमें भी आपको फिर आपको टर्मल वेंटिलेशन मैनेजमेंट के वीडियो में फिर आप देख रहे हैं वेंटिलेशन जो है कौन सा वेंटिलेशन है आप उसमें देख रहे हैं वेंटिलेशन पैरामीटर्स में हमारी वीडियो है मोर देन 200 वीडियो है हमारे आईको चैनल में तो आप उससे देखेंगे तो ये कोई इतनी एग्जैक्ट जो है ये एक साइंस नहीं है इसमें ये है कि सब यूजफुल गाइडलाइंस हैं जो हम आपको देते हैं बेसिक जो है प्रिंसिपल टनल में जाने का ओनली व्हेन द ट्रांजिशन सेटअप कैन नॉट की ठीक है कि आप देखें जब आप ट्रांजिशन में हैं जो आपकी आपके टनल फैन ये है 50% टनल फैन चल रहे हैं या 40% टनल फैन चल रहे हैं से हवा आ रही है लेकिन आपका जो शेड है वो टेम्परेचर मैनेज नहीं कर रहा लेट्स सपोज आपका आपने अगर जो है 20 डिग्री सेंटीग्रेड आपका रिक्वायर्ड टेम्परेचर है आप देख रहे हैं कि वो 27-28 हो रहा है ठीक है आपको मजा आता है कि 40
रूम बर्ड जो है उसका 3 डिग्री नीचे फैक्टर होता है, तो आपने 3-4 डिग्री से ज्यादा आपने उसको नहीं रखा। ठीक है, तो आप 4 डिग्री प्लस आप देखें, 4 डिग्री का आप मान रख सकते हैं। आपने ये भी देखा अगर वो मैनेज नहीं कर रहा तो डेफिनेटली आप उसको शिफ्ट करें, ये उनके लिए जिनके पास कंट्रोल ऑटोमेटिक नहीं, जबकि जो कंट्रोलर्स हैं वो ऑटोमेटिक इस चीज़ को जो है टेम्परेचर वाइज जो है वो ऑटोमेटिक चिल फैक्टर का वैल्यू देखिए उसको एडजस्ट कर लेते हैं, उसमें आप खुद भी उसको एडजस्ट कर सकते हैं कि हमारा टनल जो है वो जब आउटसाइड टेम्परेचर 26 डिग्री सेंटीग्रेड हो, ठीक है, तो उस पर आप कर जाए फुल ग्रोन बर्ड के, ठीक है, उससे पहले ना जाए। डेफिनेटली 26 से जब प्लस होगा तभी हीट बढ़ती है और आपके अंदर भी हीट। अगर 26 डिग्री टेम्परेचर आपका है और आपको चाहिए 20, तो डेफिनेटली आपका जो है वो 25-26 तो आपके हाउस के आप मिस कर, ठीक है, प्रॉब्लम आपकी शुरू होती है 27-28, आप ये चीज को देखते हैं। अगर ये आपकी जॉब टर्म हो जाती है, आप देख लेते हैं आपके आधे फैन जो है वो टर्म फैन चल रहे हैं, तो आप अगर वो टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है तो इट्स ओके, सिंपल इज दैट। ये उनके लिए जो उनके पास कंट्रोल हुई, और अगर जो है आउटसाइड जो है इट्स टू कूल आउटसाइड फॉर द एज ऑफ द बर्ड, तो वो कैन हर्ट डेफिनेटली। आपको अगर वो टेम्परेचर बाहर कर रहा है तो टेम्परेचर में कुछ अगर आपको टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा था वो प्रॉपर राइट है वो रोमेटिक मिनिमटेशन के लिए नहीं होती, ठीक है, आपके इंटरनल फैन ऑन होना चाहिए, साइड फैन चलना चाहिए। तो आउटसाइड टेम्परेचर लेस देन अगर आपका जो है 21 डिग्री सेंटीग्रेड और होम भी और जंगल है आपका बर्ड, ठीक है, तो ये हाउस को ट्रांजिशन होना चाहिए। डेफिनेटली दो ही हमारे पास मोड है ट्रांजिशन मिनिमम मोड, ठीक है, अगर आउटसाइड टेम्परेचर 18 डिग्री सेंटीग्रेड जो है 20 डिग्री सेंटीग्रेड 5 वीक आपके होल्ड स्टे तो आप ट्रांजिशन में रहें, ठीक है, और आउटसाइड टेम्परेचर जो है अगर आपका जो है 15 डिग्री है लो विद एनी एज डेफिनेटली आपने देख रहे हैं आप ट्रांजिशन में या मिनिमम ही रहेंगे आप, ठीक है, डिपेंड करता है, ठीक है, तो ये आपने इस चीज का ख्याल रखना। ये बड़ी सिंपल सी है, आप जाके देखते हैं जब आपके ट्रांजिशन आपका 40% आप टर्म पे हैं, ठीक है, और वो मैनेज कर रहे हैं तो टेनिस को नहीं मैनेज कर रहे, और आउटसाइड टेम्परेचर 26 जो है उससे आपका बढ़ता है और आपके टेम्परेचर बढ़ता है, आप इसको टनल पे शिफ्ट कर दें, आप इनलेट्स बंद कर दें और आप जो है। तो ये आज के हमारे हमें आपके लिए क्वेश्चन थे, उसके अलावा भी बड़े बड़े क्वेश्चन हैं, हम क्वेश्चन की भी सीरियल वाइज जो है वीडियो जो है अपलोड करेंगे। और दूसरा ये है कि अगर आपके भी क्वेश्चन है करंटली आप हमें बताएं, जहाँ पे आपको समय नहीं आ रही तो भरपूर कोशिश करेंगे, या फिर वैसे 20-25 ईयर्स बिटवीन हमारा एक्सपीरियंस है उनसे शेयर करें। हमारा मकसद अपनी जितनी हमें हमारी एक्सपर्टीज है वो हमें आपको हमें आपको जो है ट्रेन करना है, ये हमने पक्का वादा किया हुआ है, हमें आपको इंशाल्लाह ट्रेन करना है, ठीक है, लेकिन शर्त यह है कि आप हमारे साथ में हमारा इस काम में हमारा साथ में आप लोगों को भी अपग्रेड करें, ठीक है, तो इंशाल्लाह आपको भी कामयाब करेगा, आप कामयाब होंगे, कामयाब होंगे, ठीक है, थैंक यू वेरी मच, विश यू बेस्ट।